हनी सो गया है, सारा काम डन है। टैनी के लिए नहाने का पानी रेडी है, साबुन रेडी है, टैनी आ जाए बस, अभी लेने जाना है उसको। सारा खाना बन चुका है और आज का ब्लॉग थोड़ा सा डिफरेंट है, जैसे कि टाइटल भी आपको पता चल गया होगा कि थोड़ा सा आज का ब्लॉग जो है वो डिफरेंट है। वो क्यों है, जैसे कि नॉर्मली सब्ज़ी बनाना ये सब तो मैं आप लोगों को डेली बताती रहती हूँ कि आज ये बन रहा है, आज बन रहा है, ऐसे बन रहा है, वैसे बन रहा है। मैंने सोचा बिना बोले आज आप लोगों के लिए थोड़ा सा ब्लॉग शूट करते हैं, ज़्यादा नहीं थोड़ा सा। तो मैंने जो भी शूट किया है वो बिना बोले इसलिए शूट किया कि थोड़ा सा डिफरेंट होगा एंड आप लोगों को अच्छा भी लगेगा। ये मेरा मानना है। अब आपको अच्छा लगा है कि नहीं ये मुझे नहीं पता, बट एकदम इसको हम बोल सकते हैं साइलेंट व्लॉग बोल सकते हैं। पूरा फुल तो नहीं है, बट हाँ जो काम मैंने किया वो आप किचन में वो मैंने आप लोगों को दिखाती गई हूँ। सिर्फ कैसे कि बिना आवाज़ के जो नेचुरल चीज़ों काम करने की आवाज़ है सिर्फ उसको डाल के, है ना। सब कुछ हो गया है, बस मेरे को हल्का सा लिप बाम लगाना है एंड देन मेरे को जाना है। तो मैं यहाँ पर ये वाला लिप बाम लगा रही हूँ आज और मेरे को बस जाना है। हनी नहा चुका है मेरा पूरा प्रॉपर से, सब कुछ हो गया है, सारा काम डन है। टैनी के कपड़े लोशन भी निकाल के मैंने रख दिया है, वहाँ पे कपड़े रखे हुए हैं, टैनी के लोशन रखा हुआ है यहाँ पे, और सब कुछ क्लीनिंग झाड़ू पोछा बर्तन एवरीथिंग इज़ डन। और खाना भी डन, सिर्फ दाल में छोंक लगाना है। तो मैं सोच रही हूँ जब आएगी टैनी तभी जब उसको परोसोगे तो एकदम से हैंड टू हैंड लगा दूँगी या अभी लगा दूँगी जैसा मन चाहेगा, क्योंकि अभी प्रॉपर 11 बजे मेरे को 15 मिनट में निकलना है। तो मैं सिर्फ ऐसा हल्का सा लिप बाम लगाऊंगी, छोंक लगा देती हूँ और फिर मैं निकल जाती हूँ। 11:15 पे निकलूँगी मैं यहाँ से घर से, क्योंकि वहाँ पहुँचने में 11:20 होंगे। वही उतने टाइम पे ही 11:30 बजे समथिंग जो है वो गाड़ी वाले भैया आते हैं उसको लेके, और उनको बोला है कि हमारी बिल्डिंग के नीचे आके ले जाने को। देखते हैं अब आएंगे कि नहीं आएंगे, बस वो देखना है, ठीक है। सो कैसे लग रहे हैं आपको व्लॉग्स वो मेरे को बताना। मेहनत तो मैं आप लोग को सच बताऊँ तो बहुत ज़्यादा कर रही हूँ, बट वही है कि कब कुछ लोगों को पसंद आते हैं, कुछ को नहीं पसंद आते हैं, ऐसा हो जाता है। सो चलिए लिप बाम वगैरह हम अपना लगा लेते हैं। महाराज सो गए, इसको कैप मैंने पहले ही लगा दिया है क्योंकि बाहर ले जाती तो धूप होती है ना, और फिर मैं लगाऊंगी तो इसका नीट डिस्टर्ब होगा, तो इसको उठा के कैरी बैग में रख लूँगी तो सोता रहेगा। Danny 1 2 3 4 5। आप सोचोगे मैं सुबह सुबह ये क्या दिखा रही हूँ, तो मैं बता देती हूँ ये तो 10 के नोट हैं, ये आपको भी दिख रहे होंगे, वो पूरे 5 नोट है वो भी देख रहे होंगे। तो ये क्या हुआ था, ये मैं हर पर्स में मैं कुछ ना कुछ पैसे डाल के रखती हूँ। तो ड्रेसिंग टेबल में भी एक पर्स था जिसमें ये 50 रुपये पड़े हुए थे, ठीक है। पर्स कभी खाली नहीं छोड़ना चाहिए, ऐसा बोलते हैं, कुछ ना कुछ उसमें हमेशा रहना चाहिए, चाहे वो 1 रुपया क्यों ना पड़ा हो। अगर आप उस पर्स को यूज़ लेने वाले हैं इन फ्यूचर कभी भी तो, वरना नहीं लेने वाले हैं और फेंकने वाले हैं तो बात अलग है। लेकिन अगर आप यूज़ में ले सकते हैं, रखा हुआ है फिर भी उसमें, या यूज़ ले चुके हैं तो 1 रुपये डाल के रखना चाहिए। तो तो ये उसमें थे, तो ये लोग शिफ्टिंग हुआ होगा तो ड्रेसिंग टेबल में ऑयल रखा था, वो फैल गया पूरा पर्स में भर गया। इसमें पूरे में कोकोनट ऑयल भर गए थे पूरा, मतलब ऐसा था ये तल बतल। तो कल रात को धो के डाले सिर्फ पानी से, फिर भी कुछ नहीं हुआ। तो फिर मैंने अभी सब ने बोला प्रेस कर लो, बट मैंने क्या किया पता है, इस पर रखा, इसको हीट किया और इस कपड़े से ऐसे दबा के सेका, जैसे रोटी पराठा नहीं सेकते ऐसे, और सारा ऑयल निकल गया। 50 रुपये हो गए, हाई मेरा किराया बच गया। मैं टैनी के डांस क्लास जाऊँगी तो वहाँ पे लगता है ना, एक दिन का किराया तो पूरा निकल आया, 1 दिन यानी 2 दिन का। और चलिए मैं आप लोगों को एक और DIY दिखाती हूँ बताती हूँ। ये तो वैसे इजी है लेकिन कभी कभी अपने माइंड में नहीं आता है। जैसे कि ये मेरा बॉडी लोशन का वाव का बॉटल था, ठीक है। बॉडी लोशन पूरा ख़त्म हो गया था और मेरे को है ना, मेरा जो शिफ्टिंग के टाइम पे जो हैंड वॉश के बॉटल होते हैं वो मैं सिर्फ एक या 2 बार लाई थी। देन उसके बाद मैं रिफ़िल पैक लाने लग गई, तो रिफ़िल पैक की वजह से ना फिर मैं बॉटल लाई नहीं, और बॉटल आती नहीं है तो उसी को मैं क्लीन करके उसी में बार बार रिफ़िल कर लेती थी। रिफ़िल का मतलब ही यही होता है ना। तो मैंने क्या किया अभी मैंने क्या किया, बॉटल मेरी खो गई, अब मेरे पास बॉटल नहीं थी। अब मैं बॉटल लाऊँ
तो उसके साथ मतलब जो हैंड वॉश है वो भी आएगा, और मेरे पास ऑलरेडी बड़ा पूरा पैक हैंड वॉश का रखा हुआ था रिफ़िल वाला। तो मैं क्या करती थी, कल मैं ड्रेसिंग टेबल क्लीन कर रही थी तो मेरे को ना ये बॉटल दिखी, ये पूरी खाली हो चुकी थी, तो मैंने इसका पूरा स्टिकर निकाल दिया, ठीक है। और ये पूरा पंप वाली थी, तो इसमें मैंने अपना जो है हैंड वॉश भर दिया। सेम तरीके से इसमें से भी आना है और सेम उसमें से भी आना है, और दिखने में भी एक न्यू लुक और अच्छा लग रहा है। किसी को पता भी नहीं चल रहा है कि ये ज़रूरी नहीं है बॉडी लोशन का ही बॉटल है। एक देखिए दिखने में बहुत अच्छा सा लग रहा है ना। तो इस तरीके से यूज़ में ले सकते हैं। एंड अगर आप चाहें तो क्या कर सकते हैं, ये चीज़ निकाल के पूरा हिस्सा या इतना हिस्सा निकाल के ये इतना रख के पूरा, इसमें ना आप ना पानी भर के मनी प्लांट वगैरह डाल सकते हैं। बहुत प्यारे सा पैकेजिंग लगता है इनका, ये जो होता है कलर, क्योंकि इनके जो कलर हैं इन बॉटल्स की होती तो प्लास्टिक के, बट इनके जो कलर है वो ना नेचुरल, मतलब ऑलरेडी कलर है इस पर, आपको कोई एक्रेलिक कलर वगैरह कुछ करना नहीं पड़ेगा, वो ब्यूटीफुल सा दिखता है। तो इसको आप ऐसे यूज़ कर सकते हैं अगर आपके घर में हैंड वॉश बॉटल ना हो तो। ओके गाइस, सो फिलहाल मैं आप लोगों को बस इतना बता सकती हूँ, ये मेरा पुराना ब्लॉग था और इसको मैं इसलिए आप लोगों के लिए बना ली थी तो डाल देती हूँ। और दूसरी चीज़ मैं बता रही हूँ, बहुत सारे लोगों के मन में क्वेश्चंस आ रहे होंगे इस चीज़ को लेके कि ब्लॉग क्यों डाल दिया, और बहुतों के मन में ये भी है, अरे सारे ब्लॉगर्स ऐसे ही बोलते हैं, बट मैं ऐसे ही नहीं बोल रही थी। मैं सच में अपना चैनल बंद करने वाली, ठीक है। लेकिन मेरे को ऐसा नहीं है कि मेरे को है ना हस्बैंड का बहुत ज़्यादा इनकम होने लग गया तो मैं चैनल बंद कर रही हूँ। कुछ लोगों ने ये भी कमेंट किया था कि हस्बैंड का इनकम अच्छा हो गया इसलिए बंद कर रही हो, बट ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। हस्बैंड का इनकम अप हो डाउन हो कुछ भी हो, मैं यूट्यूब तो नहीं बंद कर सकती थी, क्योंकि यूट्यूब ने मुझे वो दिया है ना जो शायद मेरे ऐसे टाइम में किसी ने कुछ भी नहीं दिया, जो सिर्फ यूट्यूब ने दिया, ठीक है। तो बस वही है कि यूट्यूब ने आप लोगों को दिया, मेरे को इतने प्यारे प्यारे लोग हैं जो मेरे को प्यार करते हैं, इतने प्यारे प्यारे हेटर्स हैं। मेरे हेटर्स पता नहीं क्यों हेट करते हैं, मेरे को नहीं पता, बट जो भी है वो सबका अपना अपना होता है। तो बस यही है। लेकिन मैंने कल किसी का भी रिप्लाई भी नहीं दिया, क्योंकि कल मेरा मूड बहुत ज़्यादा डाउन था, और आप लोगों के कमेंट्स पढ़ने के बाद और ज़्यादा मैं ये सोचने में मजबूर हो गई कि क्या मुझे चैनल बंद करना चाहिए, कहीं मैं जल्दबाजी में कुछ गलती तो नहीं कर रही, क्योंकि कुछ कमेंट ऐसे थे कि 4 साल हो गया आपके चैनल को और बिल्कुल भी ऐसा नहीं करना है, बहुत मेहनत की है। और ये बात में भी फैक्ट है, जो टाइम पे आपका इंसान साथ दे, कहते हैं ना कि जिस टाइम पे सबसे ख़राब टाइम पे जो आपके साथ था वो हमेशा आपको उसका हमेशा एहसास मानना चाहिए। तो यूट्यूब ही मेरा एक ऐसा पार्टनर है, जब मैं ऐसे टाइम पे ऐसी सिचुएशन पे थी जब मेरे साथ कोई भी नहीं था, जब मेरे साथ उस टाइम पे यूट्यूब की वजह से आज, ये समझ लीजिए कि मैं पूरी बात नहीं बोल सकती, लेकिन हाँ बस यूट्यूब था इसीलिए आज कुछ चीज़ें बहुत बहुत बेटर हैं, वरना शायद नहीं होती, शायद शायद नहीं, मैं श्योर हूँ नहीं होती, बहुत मुश्किल हो जाती मेरे लिए लाइफ। बट यूट्यूब मेरे लिए बहुत कुछ है, और यूट्यूब से मैंने बहुत कुछ पाया है, बहुत कुछ पाया है। यूट्यूब के लिए मैंने कुछ नहीं खोया सिवाय अपनी मेहनत दी है, ठीक है, अपना 4 साल का टाइम दिया है यूट्यूब को, और सब कुछ किया है। लेकिन अब मेरा मन, इसलिए नहीं कि मेरा मन भर गया है, मेरा एक ना प्रॉब्लम इतना हो रहा है ना कि मेरा वो सहन करने का ना अब शक्ति नहीं बचा है मेरे को। लेकिन आपके कमेंट्स इतने ज़्यादा पॉजिटिव कमेंट आए थे, मुझे नहीं लगता था इतना कोई प्यार करेगा। इतने पॉजिटिव कमेंट आए ना कि मैं कल से लेके अभी तक यही कन्फ्यूज़न में हूँ कि मैं क्या करूँ। अभी भी मैं डिसीज़न नहीं ले पा रही हूँ। अभी भी मैंने कल किसी के कमेंट का मतलब वीडियो के उसका वो रिप्लाई नहीं किया कमेंट का, लेकिन आज मैं वेट कर रही हूँ आप लोगों के क्या कमेंट आएंगे, क्या है, मैं देखती हूँ मैं क्या करूँगी। मैं अभी सच में बता रही हूँ, अभी भी बहुत कंफ्यूज हूँ मैं। पहले तब जब तक मैंने पोस्ट डाला था तब मैं कंफ्यूज नहीं थी बिल्कुल भी, मैंने कहा अब तो करना ही है ख़त्म। लेकिन उसके बाद जब से आप लोगों के कमेंट्स आए, इतना ज़्यादा प्यार, इतना ज़्यादा अच्छा है, तो अभी भी मैं कंफ्यूज हूँ, मैं कहीं जल्दबाजी में ना कुछ गलती ना कर दूँ। सो फ़िलहाल आप लोग एंजॉय कीजिए मेरा ये साइलेंट ब्लॉग। और यहाँ पे मैं अपने कपड़े डाल रही हूँ, सारे धुल गए हैं। सारा इसी तरीके से काम करना होता है, जल्दी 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 जल्दी
सैटरडे संडे रहता है या फ्राइडे हो, कोई भी दिन हो, लेडी को सिर्फ काम ही करना पड़ता है। और एक लेडी कितना भी कर ले, कितना भी, हमेशा वो गलत और बुरी ही रहती है, चाहे कुछ भी हो जाए। ये मैंने बहुत बार नोटिस किया है, बहुत बार, कि औरत अपना सब कुछ दे देगी, सब कुछ, लेकिन फिर भी वो समाज के लिए, दूसरे लोगों के लिए कभी भी वो औरत नहीं बन पाएगी। मतलब किसी के लिए परफेक्ट होती ही नहीं है लेडी। एक तरीके से कोई ये नहीं बोल सकता हाँ कि वो परफेक्ट है। कोई ना कोई उसमें कमी निकालता ही रहता है। और इसी को सोचते सोचते हम आगे बढ़ते जाते हैं, करते जाते हैं और लोगों का सुनते जाते हैं। सो चल, क्या देख रहे हो? ओहो, क्या देख रहे हो? क्या देख रहे हो? मम्मा को काम करते देख रहे हो? मम्मा हप्पा बना रही है, हप्पा बना रही है मम्मा। सबने बोला था आप हनी के साथ ना ज़्यादा वीडियो बनाया करो, थोड़ा सा हमें हनी को देखना ना अच्छा लगता है। हनी ना अच्छा बच्चा है, हनी क्यूट बच्चा है, ऐसे बोला था सबने। हनी, हनी आप क्यूट बेबी हो, आप क्यूट बेबी हो, आप क्यूट बेबी हो, क्यूट बेबी हो। आपका नाम हनी है, हनी है। आपको झूला रुक जाता है, आप खुद से चालू कर लेते हो। करो करो, पैर हिलाओ, पैर हिलाओ, चलाओ। गाड़ी के जैसे स्टार्ट होती है ना, ऐसे हनी बार बार ही ना पैर मार मार के ना अपना झूला स्टार्ट कर लेता है। हिलाओ, पैर हिलाओ भैया, हनी भैया, हाँ हनी भैया, पारा बच्चा। ऐसे ये देखो केक स्टार्ट हो गया, झूला स्टार्ट हो गया। इसीलिए तो ये झूला मेरे को बहुत पसंद है। अच्छा, इस बर्नी में मेरे को नमक भरने के लिए मना कर दिया था, तो मैंने इसमें नमक नहीं भरा है। इसमें मैंने बताया था मेरा जीरावन मसाला, वो मैंने इसमें भर दिया है। और इसमें मैं एक छोटी चम्मच भी ऐड कर दूँगी, लेकिन अभी नहीं, क्योंकि अभी इतना स्पेस नहीं है। तो ये हम डाल दिया करेंगे, कुछ भी खाने वाने के साथ में ले लिया करेंगे, अच्छा रहता है। हाँ हाँ, तो इस वीडियो को मैं यही एंड करने वाली थी। तो मैंने सोचा चलो हनी को भी थोड़ा सा दिखा दें। हाँ, हनी को थोड़ा सा दिखाई देते हैं, चलो हनी को। ओ मेरा बच्चा, ओ मम्मा का प्यारा बच्चा, ओ मम्मा का प्यारा बच्चा। कल सुबह सुबह उठना है, जल्दी उठना है, अर्ली मॉर्निंग उठना है। हाँ, मम्मा को सुबह सुबह उठना है। सबसे बाय कर दे, बाय कर दे मम्मा, टाटा, बाय बाय। आपको जाना है, टाटा नहीं करूँ, टाटा नहीं करूँ। ये गाड़ी स्टार्ट करके कहाँ चले जाते हो? तुम्हारी गाड़ी रुक जाती तो इससे स्टार्ट कर लेते हो। मम्मा खाना बना ले, खाना बना ले मम्मा, बना ले। हाँ, ऐसे ऐसे गाड़ी स्टार्ट करोगे। ये गाड़ी स्टार्ट हो रही है तुम्हारी। कहाँ जा रहे हो सवारी पे बैठ के? कहाँ जा रहे हो अपनी सवारी पे बैठ के? बब्बा, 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 टाटा, बाय बाय, लव यू ऑल, टेक केयर, टाटा, टाटा हनी, बाय बाय, बाय बाय।